खांसी आ रही है बहुत जोर से, चिंता मत करो, ये 5 आसान नुस्खे आजमाओ। 1. अगर सर्दी जुकाम के साथ खांसी हो तो एक पान का पत्ता लौंग के साथ चबाओ। 2. रात को खांसी आए तो पान के पत्ते के साथ अजवाइन चबाओ। 3. खांसी जा ही नहीं रही, एक पान के पत्ते में भुना हुआ थोड़ा सा हल्दी रख के चबा लो। 4. किसी भी तरह की खांसी हो, भुनी हुई लौंग और तुलसी के पत्ते साथ में चबाओ। 5. कफ वाली खांसी के लिए 1 चम्मच शहद में काली मिर्च और थोड़ा सा सौंठ पाउडर मिलाकर दिन में 2 बार लो। हेल्दी रहो, ज्यादा टिप्स के लिए फॉलो करो